सब्सक्राइब कीजिए द टेक शो चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका द टेक शो के किनारे फिर से एपिसोड में। तो दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं बोया की इस लैपल माइक की, जो कि सभी के पास होता है, सभी यूट्यूबर के पास होता है ये एक माइक, क्योंकि ये इस सेगमेंट में सबसे अच्छा माइक है। इसका साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। तो जैसा कि मैंने बोला था कि फरवरी से मेरा ऑडियो क्वालिटी आप लोगों को थोड़ा सा अच्छा देखने को मिलेगा, तो फाइनली जो है कि आ गया है बोया का माइक मेरे पास। खास बात ये है दोस्तों कि ये माइक मुझे मिला है सिर्फ 1079 रुपीज़ में। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं ऐसे अच्छा खासा डील, तो इस माइक को अगर आप खरीदना चाहते हो तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिलहाल इसका दाम है 1019 रुपये। तो आप जाइए, जल्दी से जाइए। अगर आपको ज़रूरत है इस माइक की तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ पे जाके आप खरीद सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग बिना किसी देरी के। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा माइक दिखा देते हैं इस बॉक्स का फिजिकल ओवरव्यू। जो सामने की तरफ लिखा गया हुआ है, यहाँ पे बोया का ब्रांडिंग लिखी गई हुई है। साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको फॉर स्मार्टफोन, कैमकॉर्डर, डीएसएलआर, ऑडियो रिकॉर्डर, पीसी एक्सेट्रा लिखा हुआ मिल जाएगा। बात करें इसके कुछ स्पेसिफिकेशन की, तो दोस्तों आपको यहाँ पे दिखेगा क्लिप ऑन माइक फॉर स्मार्टफोन, डीएसएलआर, कैमकॉर्डर, वही जो पहले लिखा हुआ था, ओमनी डायरेक्शनल। और दोस्तों इस माइक की खास बात है कि ये मोनो साउंड रिकॉर्ड करता है, स्टीरियो साउंड नहीं रिकॉर्ड करता है, जो कि इसका बहुत ही अच्छी खास बात है। तो दोस्तों यहाँ पे स्पेसिफिकेशन की बात करें, आप यहाँ पे ट्रांसड्यूसर देख रहे हैं, इलेक्ट्रिक कंडेंसर लगा हुआ है, पोलर पैटर्न, ओमनी डायरेक्शनल, मतलब आप चाहे जितने तरफ से भी आप बोले इक्वली आपका आवाज़ कैप्चर करेगा। सिग्नल ये 74 डेसिबल। तो बाकी सब रखते हैं साइड। बैटरी यहाँ पे इंक्लूड है आपको। तो दोस्तों यहाँ पे इसकी कोटेड प्राइस की बात करें तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं 2899 लिखा गया है। लेकिन दोस्तों ये माइक्रोफोन जो है बहुत ही सस्ता हो गया। अमेज़ॉन पे आपको करीब इस समय की बात करें तो 1000 रुपये के आसपास आपको मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। अगर आपको लेना होगा ये फ़ोन तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे दिखा देते हैं बॉक्स में आपको क्या क्या मिल जाता है। लैपल माइक और एक बैटरी मिलती है, 4 मोड स्क्रीन मिलता है, 1.4 का अडेप्टर मिल जाता है। तो दोस्तों चलिए करते हैं इसको फटाफट अनबॉक्स और दिखा देते हैं कि कैसा क्या मिलता है आपको। हालांकि इसकी पैकिंग वगैरह एकदम बहुत ही अच्छी दी गई हुई है, एकदम मजबूत लगता है। तो चलिए इसको कर लेते हैं अनबॉक्स। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो, बहुत ही अच्छी पैकिंग में दिया गया हुआ है और एक पाउच में आता है ये। पाउच से पहले हम देख लेते हैं, इसमें कुछ कार्ड वगैरह दिए गए हैं कि कैसे आप इसको आप यूज़ कर सकते हैं, कैसे आपको यूज़ करना है। ये स्विच वगैरह दिया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी इसको रखते हैं साइड में और क्या क्या मिलता है इसमें देख लेते हैं। इसमें एक गाइड मिलता है, जैसे कि आप इसको बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। देख लीजिए ऐसा ही है। हम लोग तो इससे कोई काम नहीं होता है। रखते हैं इसको साइड में, दिखा देते हैं मेन कंटेंट में आपको क्या क्या मिल जाता है। पाउच की बात करें तो ये ठीक ठाक पाउच है, उतने अच्छी क्वालिटी का भी नहीं बोलूँगा। तो देखिए दोस्तों, ये मैंने अपना जो है माइक निकाल लिया और इसके अंदर क्या मिलता है। इसके अंदर आपको बैटरी वगैरह और कंडीशन वगैरह मिलता है। आपको इसको थोड़ा देर में दिखाते हैं। और ये स्टील का पाउच मिलता है इसको वेट रखने के लिए, ताकि इसमें पानी वगैरह ना जाए। इसको रखते हैं साइड में। और ये देखिए दोस्तों, ये है आपका लैपल माइक। इसकी क्वालिटी की बात करें तो ये बहुत ही अच्छा लैपल माइक है। जैसा कि मैंने पहले किया था उससे कहीं ज़्यादा बेहतर है। और ये इसका गोल्ड प्लेटेड 3.5 mm जैक है, जो कि बहुत ही अच्छे क्वालिटी का दिख रहा है अभी मेरे को। तो इसको रखते हैं साइड और देखते हैं इसमें आपको क्या क्या मिल जाता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको यही कुछ एक्सेसरी मिलता है। एक बैटरी मिल जाती है आपको, एक क्लिप मिल जाता है जो कि आप इसके ऊपर माउंट कर सकते हैं, उसके माइक के ऊपर। अच्छी खासी क्वालिटी का है। और ये एम्पलीफायर वगैरह में लगाने के लिए, आपको ऐसे कनेक्ट करने के लिए आपको मिल जाएगा। इसके साथ ही आपको मिल जाता है क्विंट स्क्रीन, जो कि इसके माइक के ऊपर लगाने के लिए होता है, जो कि आपका एक्स्ट्रा नॉइस वगैरह बहुत ज़्यादा कम कर देता है।
बैटरी की बात करें तो बैटरी आपको यहाँ इसको घुमाना पड़ेगा, ऐसे घुमाते घुमाते ये घुमाते ये घुमाते ये घुमाते ये घुमाते ये घुमाते ये। यहाँ पे जो है कि आपका बैटरी लग जाएगा। लगा के दिखा देते हैं आपको, लगा देते हैं, पता नहीं मेरे से कहाँ से खो जाएगा, अरे कहाँ गया। तो देखिए दोस्तों इधर प्लस का साइन है, तो ये इस साइड रहेगा। यहाँ पे आपको इंडिकेटर दिया गया है, वो आपको कैसे लगाना है। तो चलिए इसको हम फिट कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए फिट हो गया है मेरे ख्याल से। देखिए दोस्तों ये फिक्स हो गया है और इसको हम कर देते हैं बंद। अगर आप यहाँ से इसको करना चाहते हैं कैमरे मोड पे, DSLR पे या स्मार्टफोन से, आप यहाँ से अप डाउन करके कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं 2 कलर में अवेलेबल होते हैं, ग्रीन कलर का दिख रहा है और एक रेड कलर का आपको दिख जाएगा। तो दोस्तों यही कुछ एक्सेसरीज आते हैं इसके साथ। और इसके वायर की बात करें, इसके वायर की क्वालिटी की बात करें तो ये बहुत ही अच्छे क्वालिटी का वायर है, बहुत ही अच्छे। तो हाँ ठीक ही ठाक काम चलाऊ वायर लग रहा है मेरे को, लेकिन जो ये ऊपर वाला वायर है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। तो दोस्तों चलिए इसका साउंड टेस्ट भी दिखा देते हैं, इसका ऑडियो क्वालिटी कैसा आता है। तो दोस्तों अभी जो आवाज़ सुन रहे हैं आप, इस बोया के इस लैपल माइक से आवाज़ आ रही है मेरी, मुझे उम्मीद है कि बहुत अच्छी आवाज़ आ रही होगी। तो दोस्तों इसका वायर बहुत लंबा है, मैं थोड़ा सा दूर जाके दिखा देता हूँ कि क्या ये सच में अच्छा काम करता है कि नहीं। तो देखिए दोस्तों मेरे उम्मीद से मैं बहुत ही दूर चला आया हूँ और मुझे उम्मीद है कि ऑडियो क्वालिटी बहुत अच्छी आ रही होगी। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों एक लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए और ऐसा वीडियो देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब भी कर दो, और आपको लगता है कि शेयर करने लगेगा तो शेयर भी कर दो। तो दोस्तों अगर आपको ये माइक खरीदना है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ पे आप जाके खरीद सकते हैं। ये बहुत ही कम प्राइस का हो गया, इसीलिए मैं आपको इतना ज़्यादा बोल रहा हूँ। अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको ये माइक ज़रूर खरीदना चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।